ਵਪਾਰੀ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਤੇ ਬਈ ਤੁਹਾਡਾ ਰਾਜਨੀਤੀ ਵਿੱਚ ਕਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਆਏ? ਮੈਂ ਸਨ 2000 ਵਿੱਚ ਰਾਜਨੀਤੀ ਵਿੱਚ ਆਇਆ। ਅਸੀਂ ਬੀਜੇਪੀ ਦੀਆਂ ਕਮਜ਼ੋਰੀਆਂ ਲੋਕਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੀਆਂ ਆ ਕੁਛ, ਯਾਨੀ ਬੀਜੇਪੀ ਦਾ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਵੀ ਯਾਨੀ ਕਿ ਇਕੱਠ ਜਿਹਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ? ਨਹੀਂ ਦੇਖੋ ਜੀ, ਆਹ ਗੱਲ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਮੈਂ ਨਕਾਰਦਾ। 2022 ਦੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਆ, ਬੀਜੇਪੀ ਤੇ ਅਕਾਲੀ ਜਿਹੜੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਇਕੱਠੇ ਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ 2022 ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਕੱਠੇ ਹੀ ਰਹਿਣਗੇ, ਇਕੱਠੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਨਗੇ? ਦੇਖੋ ਜੀ, ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਕਾਰਕਰਤਾ, ਆਹ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਅਧਿਆਕਸ਼ ਜੀ ਜਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜੋ ਤਾਲਮੇਲ ਕਮੇਟੀ ਜੋ ਬਣੀ ਹੈ ਉਹੀ ਦੱਸ ਸਕਦੀ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ, ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਕਾਫੀ ਪੁਰਾਣੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਅਕਾਲੀ ਬੀਜੇਪੀ ਇਕੱਠੇ ਰਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਉਮੀਦ ਆ ਕਿ ਅੱਗੇ ਵੀ ਇਕੱਠੇ ਰਹਾਂਗੇ। नमस्कार जी, तुम देख रहे हो एकता लहर न्यूज़ ते मैं हाँ अपना सुशील तिंगड़ा। एकता लहर की न्यूज़ मुलाकात तुहानू अलग अलग समाजिक सेवकों नाल, एमसीआं नाल, एमएलए दे नाल अते होर भी जिहड़े इहदे नाल जुड़े ने उन्हां दे नाल करवाउंदे रहिंदे ने। उस लड़ी दे विच असीं एक मुलाकात करवाउण जा रहे हाँ पंकज तिंगड़ा जी दे नाल, जिन्हां नूं कि बीजेपी स्टेट का मैंबर दो दिन पहले ही चुनिया गया आ। नमस्कार जी, स्वागत है ਤੁਹਾਡਾ ਏਕਤਾ ਲਹਿਰ ਨਿਊਜ਼ ਤੇ ਜੀ। ਹਾਂ ਜੀ, ਪੰਕਜ ਤਿੰਗੜਾ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਇਸ ਅਹੁਦੇ ਤੋਂ, ਸਟੇਟ ਮੈਂਬਰ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਅਹੁਦਾ ਸੀਗਾ? ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਸੈਕਟਰੀ ਸੀਗਾ ਜੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਬੜਾ ਮਾਨ ਸਨਮਾਨ ਦਿੱਤਾ ਜੀ। ਮੈਂ ਯੁਵਾ ਮੋਰਚਾ ਦੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਕਾਰਜਕਾਰਨੀ ਤੱਕ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ, ਔਰ 3 ਵਾਰ ਮੈਂ ਵਪਾਰ ਸੰਘ ਦਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਵੀ ਰਹਿ ਚੁੱਕਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦਾ, ਔਰ 1 ਵਾਰ ਮੈਂ ਨਗਰ ਕੌਂਸਲ ਦਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜ ਚੁੱਕਾ ਤੇ ਨੰਬਰ ਵਾਲੇ। ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਵਪਾਰੀ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਤੇ ਬਈ ਤੁਹਾਡਾ ਰਾਜਨੀਤੀ ਵਿੱਚ ਕਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਆਏ? ਮੈਂ ਸਨ 2000 ਵਿੱਚ ਰਾਜਨੀਤੀ ਵਿੱਚ ਕਦਮ ਰੱਖਿਆ ਜੀ, ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਸੰਗਠਨ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਸੀਗਾ ਜੀ। ਸੰਗਠਨ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਕੰਮ ਕੀਤਾ? ਮੈਂ ਲਗਭਗ 6 ਸਾਲ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਜੀ। 6 ਸਾਲ ਦੇ ਸੰਗਠਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਪਾਰ ਮੰਡਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ, ਕੀ ਉਹਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਰਿਹਾ? ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਵਪਾਰ ਸੈਲ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਜਲੰਧਰ ਦਿਹਾਤੀ ਦਾ ਮੈਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਰਿਹਾ ਗਾ, 3 ਵਾਰੀ ਰਿਹਾ ਲਗਾਤਾਰ ਜੀ। 3 ਵਾਰੀ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਵਪਾਰ ਸੈਲ ਦੇ ਵੀ ਰਹਿ ਚੁੱਕੇ ਆ ਜੀ ਜੀ। ਇੱਕ ਜ਼ਰੂਰੀ ਗੱਲ ਜੀ, ਬੀਜੇਪੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਅਹੁਦਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਆ ਜੀ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਕੁਛ ਅਸੀਂ ਬੀਜੇਪੀ ਦੀਆਂ ਕਮਜ਼ੋਰੀਆਂ ਲੋਕਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੀਆਂ ਆ ਕੁਛ, ਯਾਨੀ ਬੀਜੇਪੀ ਦਾ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਵੀ ਯਾਨੀ ਕਿ ਇਕੱਠ ਜਿਹਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ? ਨਹੀਂ ਦੇਖੋ ਜੀ, ਆਹ ਗੱਲ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਮੈਂ ਨਕਾਰਦਾ। ਬੀਜੇਪੀ ਦਾ ਲੋਕਦਰ 'ਚ ਪੂਰਾ ਇਕੱਠ ਆ, ਪੂਰੀ ਯੂਨਿਟੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਕੋਈ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ 'ਚ ਹੈਗੀ। ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਵੀ ਕੁਛ ਪਿੱਛੇ ਜਿਹੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਵਰਿੰਗ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਉੱਥੇ ਵੀ ਕੁਛ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਬਹਿਸਬਾਜ਼ੀ ਹੋਈ ਸੀ ਜਾਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨੂੰ ਚੁਣਨ 'ਤੇ ਹੋਈ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਮੰਨਦੇ ਹੋ ਬੀਜੇਪੀ ਪੂਰੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹੈ ਇਸ ਵਿੱਚ? ਹਾਂ ਜੀ, ਬੀਜੇਪੀ ਪਾਰਟੀ ਤੋਂ ਨਾਲ ਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਐਡੀ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ ਮਿਲੀ ਹੈ, ਅਗਰ ਨਾਲ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਅਗਰ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ ਨਾ ਐਡੀ ਮਿਲੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਈ ਜਾਈ ਹੋਰ ਇੱਕ ਜ਼ਰੂਰੀ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ, ਬੀਜੇਪੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਜਿਹੜੇ ਜੀ 2022 ਦੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਆ, ਬੀਜੇਪੀ ਅਤੇ ਅਕਾਲੀ ਜਿਹੜੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਇਕੱਠੇ ਆ ਜੀ ਜੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ 2022 ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਕੱਠੇ ਹੀ ਰਹਿਣਗੇ, ਇਕੱਠੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਨਗੇ? ਦੇਖੋ ਜੀ, ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਕਾਰਕਰਤਾ, ਆਹ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਅਧਿਆਕਸ਼ ਜੀ ਜਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜੋ ਤਾਲਮੇਲ ਕਮੇਟੀ ਜੋ ਬਣੀ ਹੈ ਉਹੀ ਦੱਸ ਸਕਦੀ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ, ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਕਾਫੀ ਪੁਰਾਣੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਅਕਾਲੀ ਬੀਜੇਪੀ ਇਕੱਠੇ ਰਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਉਮੀਦ ਆ ਕਿ ਅੱਗੇ ਵੀ ਇਕੱਠੇ ਰਹਾਂਗੇ, ਕੋਈ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਅਸੀਂ ਇਕੱਠੇ ਰਹਾਂਗੇ, ਪਰ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਕੁਛ ਹੁਣ ਜਿੱਦਾਂ ਪਿੱਛੇ ਜੇ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਲੈਂਦੇ ਵੀ ਜਾਣੀ ਅਕਾਲੀਆਂ ਦਾ ਇੱਕ ਧਰਨਾ ਲੱਗਾ ਸੀਗਾ ਜੀ ਜੀ, ਹੁਣ ਚੰਦ ਦਿਨ ਪਹਿਲੇ ਦੀ ਗੱਲ ਹੀ ਕਰਾਂਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ, ਇੱਕ ਧਰਨਾ ਲੱਗਿਆ ਸੀਗਾ ਉੱਥੇ, ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ MLA ਸੀ ਉੱਥੇ, ਨਾ ਬੀਜੇਪੀ ਦਾ ਕੋਈ ਕੌਂਸਲਰ ਸੀ ਨਾ ਹੀ ਕੋਈ MC ਸੀਗਾ, ਸਿਰਫ ਇੱਕ MC ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ, ਉਹ ਕੀ ਕਾਰਨ ਸੀ, ਕੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸਿਆ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਸੀ? ਦੇਖੋ, ਉਹ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਾ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਧਰਨਾ ਸੀਗਾ, ਨਾ ਕਿ ਉਹਦੇ 'ਚ ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਕੋਈ ਇਨਵੋਲਵਮੈਂਟ ਸੀ। ਕੁਛ
राजनीतिक गल्लां हुंदियां जिंदे च अकाली दल अपने तौर पर संगठन च काम करता, बीजेपी अपने तौर पर करती है। हाँ, जिथे कोई सांझे तौर पर हुंदा सी उत्थे इकट्ठे हमेशा हुंदे, बट उन्हां दा अपना सीगा। मैं इस गल तो फिर दोबारा आऊँगा, जिहड़े बीजेपी चलो मन लैंदे तुसीं कहिंदे वी साडे नाल कोई नाराजगी नहीं बीजेपी दी, जे कोई बीजेपी तुहाडे नाल नाराज़ आ की उन्हां नूं अगे तों तुसीं नाल लै के चलोगे, उन्हां नूं मनाओगे? देखो जी, असीं पहले भी नाल सीगे, अज भी नाल आ। बाकी पार्टियां हैगी कितने थोड़े बहुत मतभेद विचार हो सकते हैं, बट मनभेद साढ़े किसी नहीं है। जिस तरह मैं कहना भी एक नौ तो बाकी तेरह, जो बीजेपी का व्यू इकट्ठा ही रहेगा तो फिर ही आप आने वाले दिनों के काम करांगे, इस गल तो मानते हैं। हाँ जी, हाँ जी, देखो जी इकट्ठे रहेंगे तो फिर ही काम, फिर तो मानते हैं। हाँ, और बट असी एक एक सी एक ही रहेंगे, कोई इन कोई इदा दो राय नहीं। हाँ, किसी के विचार भिन्न हो सकते किसी कारण, पर पार्टी तो जो गल आती है उदो ही सारे इकट्ठे और इकट्ठे काम करते। तिंगड़ा जी एक होर मैं तुहानू जानना चाहना, तुसीं एक नगर कौंसल का इलैक्शन भी लड़िया सी, जी जी, वह किहड़े साने च लड़िया सी? सर मैं अज तो कोई दो टर्मा पहले लड़िया सीगा जी, जिहड़ी आल टर्म उस तो पिछले टर्म तो पहले मैं लड़िया सी। उहदे च की कारण सी तुहाडी हार दा, की कारण की कारण होया कि तुहाडे कोल पूरी मेहनत नहीं हुई जां तुहानू पूरा पूरा टाइम नहीं मिलिया, उहदा की कारण सी? हाँ, थोड़ा उस टाइम समय की कमी सी, तो कुछ राजनीतिक साड़िया अकाली बीजेपी जो थोड़े जो हो गया सीगा कुछ बट उस तो बाद दूर हो गया, और मेन कारण साडा रहा हरण का कि अभी अलग अलग तौर पर लड़े उन्होंने कांग्रेस जीत गई। नगर कौंसल के इलैक्शन जो फिर होने वाले है, जी जी, तुम्हें ये फिर हम लड़न की इच्छा रखते हो? देखो जी, हर जड़ा लीडर है उनका एक मकसद होता कि मैं इलैक्शन लड़कर जीता, अगर पार्टी मैं इस काबल समझेगी दोबारा इलैक्शन लड़न दे तो मैं पार्टी की इच्छावों से पूरा उतरने की कोशिश करूँगा। अच्छा, नकोदर के जी बीजेपी है, बीजेपी वाले जो जिन्ना भी इकट्ठ है बीजेपी का, जी जी, ये तो कोई दो राय नहीं, जो बीजेपी यानी इकट्ठ करती अपना इकट्ठ हों बीजेपी का, जी जी, बीजेपी का वजूद वाधा है, बिल्कुल बिल्कुल ठीक है वाधा ना। तो तुम की संदेश देना चाहते हैं बीजेपी के बाकी जो वर्कर अहदेदार उन्होंने की संदेश देना चाहते हैं? देखो जी, हर कार्यकर्ता ने पार्टी वास्ते काम करना है, और हर कार्यकर्ता अगर जिम्मेदारी है चाहे नहीं है वो काम कर रहा, पहले भी कर रहा सीगा और अज भी कर रहा। भारतीय जनता पार्टी से कोई जिम्मेदारी अहमियत नहीं रखती, जिम्मेदारी होकर भी बंदा कार्यकर्ता के रूप में काम करता है। कार्यकर्ता ने तो चलो खैर काम करना है और रीढ़ की हड्डी है। पंकज धींगड़ा जी, मसले तो बहुत है, जिम्मे नीले कार्डा का मसला चल रहा है, जी जी ठीक है, पेट्रोल डीजल भी बद रेट बहुत वधे हुए है, जी वो भी बहुत रेट वधे है, जी जी, स्कूलों दी फीसा स्कूल नहीं लग रहा, उन्होंने फीसा भी यानी उन्होंने भी केस चल रहा वा, जी जी, इन्हों के बारे तुम की कहने? देखो जोड़े पेट्रोल डीजल की गल करिए तो इंटरनेशनल रेट है, उस हिसाब जो रेट चल रहे हैं। नहीं, मैं इतने दसना चाहवागा यानी कि रेट तो चलो मैं मान लिया तेरी गल है, वो सेंटर का पंजाब गवर्नमेंट का टैक्स जोड़ा बहुत ज़्यादा है, वो टैक्स के बारे मेरा सवाल आ भी वो टैक्सा के बारे तुम्हारा की विचार है टैक्सा के बारे? देखो जी, टैक्स तो पहले दिन तो भी ज़्यादा से, चलो खैर हूँ तो कोरोना महामारी चल रही है, बट जो तो कांग्रेस सरकार से उदो रेट इस तो भी उपर से, उस टाइम तो कोई इदा की हालात भी नहीं, और पंजाब गवर्नमेंट ने भी कुछ ज़्यादा टैक्स लगा दिए पिछे पेट्रोल डीजल पर, जी उसके कारण पाया वो कुछ हूँ आने वाले जो दिन देख रहे हैं ये कई धरने मीटिंग कांग्रेस दीटिंग अकालिया दीटिंग बीजेपी दीटिंग, ये तो हूँ वैसे भी पांच बंद तक सहमत कर दिता जी, करोना वायरस जोड़ा भयंकर बीमारी जी वास्ते लगता भी जो प्रचार ये कर रहे थे प्रचार सिर्फ इलैक्शन करके ही सगा प्रचार मैं समझ नहीं प्रचार जिदा जो मान लो धरने लग रहे हैं जिस तरह धरने लग रहे हैं या रैलियां कढ़िया जा रही हैं कांग्रेस वालों कढ़िया जा रही अकालिया वालों कढ़िया जा रही बीजेपी वालों कढ़िया जा रही कि इलैक्शन करके कढ़िया जा रही नहीं? देखो जी, इस टाइम कोई इलैक्शन मुद्दा नहीं है, इस टाइम तो देखो बीमारी जी कोरोना विश्व बीमारी है वह मुद्दा है, इनू दूर करने हर व्यक्ति की अपनी राय हो सकती है, तो हर बंद देखो इंडिया है एक लोकतंत्र देश है, हर बंद अपने विचार हर पार्टी अपने विचार रखने की खुल है, हर बंदा अपने तौर पर विचार रख रहा,
रखे अगे भी जाएंगे। तो जो स्टेट मैंबर बनाया हो जो पेट्रोल डीजल के बारे अगे अपनी जी पार्टी है जी जी उन्होंने तुम अपने कन्फर्म करोगे भी यहाँ इलेक्शन से फर्क पै सकता भी ये रेट घटने चाहिए। मैं देखो जी इस टाइम इलेक्शन की गल तो ही कर नहीं रहे क्योंकि नहीं मैं भी इलेक्शन की मैं भी नहीं गल कर रहा इलेक्शन की गल इलेक्शन की गल मैं नहीं कर रहा मैं तेरा सुझाव लै रहा भी तुहानू एक ओहदा दिता आ तुसी चुने हुए नुमाइंदे आ तुहानू ओहदा दिता तुहाडा फर्ज बनता तुहाडा फर्ज बनता कि तुसी भी पेट्रोल डीजल जां जिहड़ियां स्कूलां दी फीसां ओहदे बारे विचार करोगे। हाँ जी इहदे बारे विचार असी मीटिंगां च अगे भी रखते हैं असी अपने पंजाब प्रधान अगे विचार रखते हैं वो अगों सेंटर च रखते हैं जो साडी पार्टी की पद्धति है असी डायरैक्ट विचार नहीं दे सकते बट असी अपने पंजाब प्रधान विचार देने कि पेट्रोल डीजल काफ़ी बढ़ रहा है उन कीमतों भी वाधा हो रहा कृपा करके उपर कहा जाए कि इन कोई कटौती की जाए आही विचार दे रहे हैं वह भी अगों दे रहे हैं। एक जी चलो अखीर मैं तुम्हें ये जानना चाहना मैं जो कोरोना महामारी फैली है जी जी जिन्हें जेडे अज की डेट के 28,000 केस रोजाना अज की डेट की गल करना 28,000 कदे जो केस आप हो चुके हैं 28,000 तो उत्ते केस आ रहे हैं जी जी अपना नकोदर तो खैर चलो थोड़ा जहा बचा है जी जी की तुम सुनेह देना चाहते हैं एक यानी कि अहदेदार होने के नाते कोरोना के बारे की संदेश देना चाहते शहर निवासियों इलाका निवासियों अपने मैंबर। देखो कोरोना महामारी विश्व की महामारी है और साढ़े इंडिया भी इन्हें हम घर कर दिता है कोरोना को देखो किसी ने दूर नहीं करना हर बंदे ने आप करना अपना बचाव करना समाज का बचाव करना मास्क पा के रखिए सोशल डिस्टेंस बना के रखिए और कोशिश करिए कि बाहर बिना कम तो ना निकलिए जी। इस तो अलावा डॉक्टर जेडे डॉक्टर भी बहुत काम कर रहे हैं पुलिस भी बहुत काम कर रही है जी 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 तो वो नाल नाल तो आड़ा भी कोई फर्ज बनता भी तुम भी आने वाले अपने मैंबर की कोई ड्यूटी इदा की लाओगे भी जोड़ा ये बीमारी इसमें ठल पवे जो अवेयरनेस करना थोड़े वर्कर जोड़े ने। देखो जी भारतीय जनता पार्टी ने कोरोना वायरस साडे कार्यकर्ता ने बहुत ज़्यादा काम किया है तुम्हें देखा है कि जोड़ा जरूरतमंद उन्होंने हर बंदे ने अपने लोड के मुताबिक जो भी राशन पानी या जिस तरह की जरूरत दिता और साड़ी सेंटर गौरमेंट वालों भी तुम्हें देखा कि उपरों भी काफ़ी गरीबों वास्ते राशन आया है वह भी डिपुआ के थ्रू अही वंडिया तो अगे तो भी हम नवंबर तक प्रधानमंत्री जी ने योजना अगे कर दी है जी हर गरीब घर हर मैंबर 5 किलो कनक नाल जा चावल जा कोई दाल जिन्हों जिदा जरूरत वो आ रहे हैं नवंबर तक चलेगा उपरों साडे भारतीय जनता पार्टी वालों। मैं तो ये गल मानता कि तुम राशन वंडिया जी जी सेंटर तो राशन आया जी ठीक है जी, जी, जी। पर इल्जाम लग रहा है कि राशन सही नहीं वंड होया जी राशन के घपलेबाजी हुई है। हाँ आ गल थोड़ी मनने वाली है कि सेंटर के राशन की दुरुपयोग की गई है पंजाब कांग्रेस ने अपने चहत्या के थ्रू राशन वंडिया कई जगह पर कंप्लेट आई राशन घट भी दिता गया है तो कई जगह पर बहुत ज़्यादा घट भी दिता गया लोगों की कंप्लेट आई है असी अपनी गल भारतीय जनता पार्टी के पंजाब प्रधान अगे रखी है तो उन्होंने भी अगों अगे रखी होगी। तो बहुत बहुत धन्यवाद जी एक बार फिर तुम्हें एकता लहर न्यूज़ के वालों बहुत बहुत बधाई देने जी तुम स्टेट मैंबर बनने बहुत बहुत धन्यवाद जी। तो ऐसी साडे नाल पंकज ढींगड़ा जी जिन्हों स्टेट मैंबर बनाया गया है उन्होंने असी गलबात की एकता लहर के न्यूज़ के सरे वारी तो अलग अलग कोशिशें करते रहेंगे होर भी तुम जे समाज सेवक आ जा एम सी आ जा एम एल ए होर लीडर भी गलबात कराइए। कैमरामैन सुमित ढींगड़ा के नाल सुशील ढींगड़ा एकता लहर न्यूज़ कोदर।